हाय दोस्तों, रेक्वार इलेक्ट्रॉनिक में मैं आपका दोस्तों स्वागत करता हूं। भीम सिंह रेक्वार। दोस्तों आज मेरे पास LG का LCD टीवी आया हुआ है। इसका मॉडल नंबर आपको यहां दिखा देता हूं। देखिए दोस्तों, इसका मॉडल नंबर है दोस्तों 32LH20R। इसका ये मॉडल नंबर है दोस्तों। और ये दोस्तों देखिए 100 से 240 वोल्ट पे काम करता है। इसमें क्या दिक्कत है वो आपको मैं दिखाता हूँ दोस्तों। यहाँ देख लीजिए, पूरा ओल्ड मॉडल है दोस्तों। डबल HDMI, RGB, VGA, ऑडियो इनपुट आउटपुट बढ़िया सा सेट है, पुराना है। HDMI 2 है इसमें। और दोस्तों इसमें दिक्कत क्या हो रही है, चलिए वो आपको मैं दिखाता हूँ। चलिए इसको पलटी करके ऑन करके दिखाता हूँ आपको मैं। तो देखिए दोस्तों, सेट को पलटी कर दिया हूँ, उसको पावर दे दिया हूँ। मैं यहाँ से ऑन करता हूँ। मैंने इसको ऑन किया, देखिए दोस्तों 2 मिनट सेट ऑन होता है। 1 मिनट दोस्तों, देख रहा हूँ प्लग लगा के। तो देखिए दोस्तों सेट ऑन होता है। यहाँ पावर आया, इंडिकेटर बंद हो चुका है एक बार आके। और सेट देखते हैं ऑन हो रहा है कि नहीं हो रहा है थोड़ी देर। तो देखिए दोस्तों, यहाँ इंडिकेटर आ रहा है क्योंकि लीड खराब पंचर हो गया था, इसलिए दोस्तों सेट कभी ऑन हो रहा था, कभी ऑन नहीं हो पा रहा था। तो यहाँ देखेंगे आप दोस्तों, सेट ऑन हो चुका है। लेकिन दोस्तों इसमें साउंड नहीं आ रहा है। इसका साउंड यहाँ से मैं बढ़ा के देखता हूँ खुले कि नहीं। ये तो अरे मीनू आ गया, इसके आगे देखिए इनपुट आ गया, पे हो गया। यहाँ देखिए ABP चल रहा है। और चलिए दोस्तों इसको चेंज करता हूँ मैं इधर 2 मिनट, नहीं तो वापस हट जाएगा। ये हो गया। अरे सॉरी, इसमें दोस्तों साउंड नहीं आ रहा है। इसको मीनू हटाता हूँ मैं, 1 मिनट एग्जिट करता हूँ। रुकिए जरा। तो दोस्तों यहाँ दिखाता हूँ आपको, यहाँ इसका वॉल्यूम। 1 मिनट रुकिए दोस्तों। तो चलिए दोस्तों यहाँ आपको वॉल्यूम दिखाता हूँ। देखिए मैं यहाँ से वॉल्यूम दबा रहा हूँ। 1 मिनट दोस्तों, यहाँ पे आएगा। 1 मिनट, थोड़ा सा बटन अब क्लोज, कुछ बटन भी दोस्तों कभी काम करता है, कभी कुछ आता है। ये देखिए यहाँ 100% वॉल्यूम लिखा आ रहा है। और यहाँ से मैं इसका साउंड बढ़ाता हूँ, देखिएगा 2 मिनट। यहाँ पे मैं देखिए वॉल्यूम बढ़ेगा। देखिए ये सेटअप बॉक्स का वॉल्यूम बढ़ा रहा हूँ, लेकिन दोस्तों इसमें साउंड नहीं आ रहा है। इसमें पिक्चर बराबर आ रही है, लेकिन साउंड की प्रॉब्लम है। तो चलिए दोस्तों इसको फटाफट मैं ओपन करता हूँ और चेक करते हैं इसके वोल्टेज क्यों साउंड नहीं आ रहा है। चलिए चेक करते हैं। तो दोस्तों सेट कर लिया ओपन। यहाँ देख लीजिए दोस्तों, ये बोर्ड ओल्ड मॉडल का बोर्ड है। और यहाँ देख लीजिए प्रोसेसर भी दिखाता हूँ, LG का प्रोसेसर है। और यहाँ देख लीजिए सारी चीज़ें देख लीजिए, LCD है दोस्तों। और ये रहा इसकी पावर सप्लाई, PSP पावर सप्लाई है इसका। और जहाँ जाते हैं दोस्तों, ये इन्वर्टर सर्किट है, CFL से इन्वर्टर सर्किट है ये LCD का। यहाँ देखिए 2 ड्राइवर, ये सप्लाई वगैरह सारी यहाँ देखिए। और दोस्तों चलिए इसके ऑडियो में वोल्टेज चेक करते हैं और देखेंगे दोस्तों क्यों नहीं इसमें साउंड आ रहा है, उसका भी हल करेंगे दोस्तों। यहाँ देखेंगे दोस्तों डस्ट बहुत जमा, पहले तो इसका डस्ट पूरा क्लीन करेंगे, उसके बाद देखेंगे डस्ट के कारण भी हो सकता है। देखिए ज़रा दिखाता हूँ। और कभी कभी दोस्तों क्या होता है, इसको थोड़ा सा जूम करता हूँ, मैं आपको दिखा रहा हूँ। कभी कभी दोस्तों इसकी आउटपुट ट्रे के जो होती हैं IC की, बहुत पुराना मॉडल दोस्तों, चलते चलते गर्म होने के कारण पिन ट्रे छोड़ देती है, इसके कारण भी ये फॉल्ट बनता है। तो दोस्तों देखेंगे, इसको क्लियर करते हैं दोस्तों। चलिए इसके वोल्टेज नापते हैं, फिर देखते हैं दोस्तों। तो दोस्तों पहले स्पीकर को कंटिन्यूटी भी चेक कर लेंगे। ओम में दिखाई, यहाँ देखिए मीटर पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। ये देखिए ये स्पीकर रहा, यहाँ पॉइंट पे लगा रहा हूँ मैं। तो देखेंगे दोस्तों, ये देखिए 7 पॉइंट पे ओम दिखा रहा है, 7.4 7 ओम दिखा रहा है। स्पीकर सही है ये वाला। और इसी तरह दूसरा स्पीकर चेक करेंगे। तो यहाँ देखेंगे दोस्तों, मैं यहाँ पे भी देखिए मीटर से यहाँ चेक कर रहा हूँ। तो यहाँ भी देखेंगे दोस्तों 7.5 7 कुछ दिखा रहा है। इसमें दोस्तों स्पीकर ओके है। इसमें दोस्तों बोर्ड में प्रॉब्लम है। तो चलिए बोर्ड में ऑडियो सेक्शन के वोल्टेज भी चेक करेंगे। यहाँ पे मैं मीटर को कर लेता हूँ 200 वोल्ट की रेंज में, ये कर लिया हूँ मैंने। और चलिए टीवी सेट ऑन करते हैं और यहाँ वोल्टेज चेक करेंगे IC के ऊपर। दोस्तों सेट को सप्लाई दे दिया हूँ, यहाँ देखेंगे इंडिकेटर आ रहा है।
और सेट ऑन हो चुका है। और थोड़ा सा ये देखिए ऑन हो चुका है, धीरे से बैक लाइट ऑन हो रहा है इसका। तो ये रही इसकी आईडियो आईसी। और यहाँ पे दोस्तों इसके ये पेन पे यहाँ वोल्टेज चेक कर लेता हूँ मैं, आपको यहाँ दिखा देता हूँ। मीटर पे वोल्टेज देखिएगा, देखिए बहुत बारीक पेंट है, मैं यहाँ लगा के आपको दिखा रहा हूँ। तो यहाँ देखिए मीटर पे यहाँ दोस्तों 24.7 वोल्ट आ रहे हैं, 24.7 वोल्ट इसमें बन रहे हैं दोस्तों। यहाँ पे मतलब आईडियो को सप्लाई प्रॉपर प्राप्त हो रही है, लेकिन इसमें आईडियो नहीं बन रहा है। तो दोस्तों आपको दिखाया था इसका ये प्रोसेसर है, ये यहाँ पे देखिए ये थोड़ा सा डस्ट वगैरह जम रहा है, इसको पूरा क्लीन करता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ इसमें ऑडियो आता है ठीक है। नहीं तो इसमें हो सकता है प्रिंटर वगैरह लूज है या इसे म्यूट का प्रॉब्लम भी हो सकता है। लेकिन अधिकतर या तो ऑडियो आईसी ख़राब होती है, और ऑडियो आईसी में ख़राब तो लग नहीं रही क्योंकि उस पर वोल्टेज प्रॉपर बन रहे हैं। तो हो सकता है प्रोसेसर की भी प्रॉब्लम हो सकती है इसमें। तो सबसे पहले इसको क्लीन करते हैं दोस्तों, बढ़िया साफ़ करते हैं, उसके बाद देखेंगे दोस्तों। तो दोस्तों आपको यहाँ दिखाया था मैंने, ये देख लीजिए पूरी तरह से बढ़िया सोल्डिंग हुई, एक एक पेन बढ़िया पूरी तरह से हुई। इस तरह से मैंने डीसोल्ड किया इसको, वो भी छोटे वाले आयरन से किया, जो मोबाइल से काम किया जाता है उससे किया। देखिए बिल्कुल क्लीन करके साफ़ किया। और दोस्तों उसको क्लीन करने के बाद भी दोस्तों इसमें साउंड नहीं आया, मैंने चेक किया तो इसमें देखिए बटन लगा हुआ है रीसेट का। इस बटन को रीसेट करता हूँ तो देखिए क्या होता है। तो सबसे पहले और इसमें दोस्तों मैंने इसको रीसेट किया इस बटन को दबा के, तो इसमें साउंड आने लगा। तो मैं यहाँ इसको दोस्तों सप्लाई देता हूँ, यहाँ सेट ऑन होगा और सेट ऑन होगा। देखिए मैं यहाँ देखिए सेट ऑन हो चुका है। यहाँ देखिए इस पर इंडिकेटर भी दिखा देता हूँ, ये देखिए इंडिकेटर दोस्तों इसमें आने लगा। और बोर्ड पे भी देखिए इंडिकेटर आ रहा है, यहाँ पे देखिए इसमें ये इंडिकेटर है। उसके बाद दोस्तों इस बटन को रीसेट करते हैं, तो देखिएगा ये बटन है, यहाँ मैं इसको रीसेट कर देता हूँ एक बार। देखिए मैंने दबाया सेट, ये खाली इंडिकेटर आ रहा है, बाकी पूरा सेट बंद हो चुका है। यहाँ भी मैं आपको बैक लाइट भी दिखा देता हूँ, देखिए अब बैक लाइट आई, ये सेट ऑन हो चुका है। और अब मैं इसका वॉल्यूम बढ़ाता हूँ। तो चलिए दोस्तों मैं इसका वॉल्यूम बढ़ा रहा हूँ, यहाँ देखते जाइएगा आवाज़ आएगा इसमें। देखिए इसमें दोस्तों ये साउंड की इसमें साउंड आने लगा है, लेफ़्ट राइट दोनों में आ रहा है। और रहा तो आपको देखिए देख लीजिए। और मैं इसको यहाँ से दोस्तों अभी आपको खड़ा करके दिखाता हूँ, और पिक्चर भी इसमें चल रहा है। देखिए दोस्तों इसमें साउंड आने लगा, इसको दोस्तों डीसोल्ड किया मैंने। और थोड़ा साउंड दोस्तों मद्दा करता हूँ मैं इसको ज़रा, फिर आपको बताता हूँ। तो दोस्तों इसको डीसोल्ड मारने के बाद भी दोस्तों नहीं हुआ, उसके बाद मैंने इस बटन से दोस्तों इसको रीसेट किया सेट को, तो सेट में साउंड आने लगा। अब दोस्तों मैं सेट को पूरा पैक करता हूँ, पैक करके आपको पिक्चर दिखाता हूँ दोस्तों, और साउंड भी सुनाऊँगा। तो चलिए दोस्तों मैं इसको यहाँ सप्लाई देता हूँ, सप्लाई दे दिया हूँ दोस्तों देखिए। और जहाँ पे अभी सेट देखो दोस्तों सेट ऑन होगा, देखिए सेट ऑन हो गया, HDMI पे आ गया, और सॉरी AV पे आ गया दोस्तों। अभी इस पर नो सिग्नल दिखाएगा, अब इसको HDMI पे करता हूँ मैं। तो देखेंगे दोस्तों ये HDMI पे कनेक्ट है, और मैंने इसको HDMI पे लगा दिया है। और चलिए इसका साउंड फिर सुनते हैं, यहाँ मैं साउंड बढ़ा रहा हूँ, तो आप देखेंगे दोस्तों इसमें साउंड आने लगा। और साउंड की इसमें प्रॉब्लम थी, साउंड नहीं आ रहा था। और सेट देखिए बिल्कुल क्लीन तरह से चल रहा है। अब दोस्तों मैं इसका साउंड भी मद्दा कर देता हूँ यहाँ पे, देखिए ये कम कर देता हूँ यहाँ पे मैं, देखिए। तो दोस्तों इसमें साउंड की प्रॉब्लम देखा मैंने, आपको बताया रिपेयर किया। इसमें दोस्तों एक रीसेट का बटन था, उसको दबाने के बाद दोस्तों इसमें रीसेट पूरा सिस्टम रीसेट हो गया, इसके कारण इसमें साउंड आ गया, जो भी था दिक्कत दूर हुई। अगर दोस्तों मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट भी कीजिएगा। ओके दोस्तों, धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।